अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। आज मैं फिर हाज़िर हूँ आपके सामने न्यू व्लॉग लेके। तो चले व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज के व्लॉग में आप लोगों के साथ मैं क्या शेयर करने वाली हूँ आप देख चुके हैं क्लिप्स में, और अगर आपने क्लिप्स को नहीं समझ सके क्लिप्स में तो फिर आप पूरी वीडियो देखें, आपको समझ आ जाएगी। तो चलें स्टार्ट में मैं आप लोगों के साथ क्या शेयर करने वाली हूँ। स्टार्ट में मैं आप लोगों के साथ एक ज़बरदस्त ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ जो कि बहुत मुख्तलिफ है। यूट्यूब पे इस तरह का ड्रिंक आपने अभी तक नहीं देखा होगा, ये मैं आपको बस बता देती हूँ। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जनाब रात को मैंने शुरू किया है। तो रात को मैंने क्या किया है कि 1 कप लिया दूध और इसके बीच मैंने डाल दी हैं 2 खजूरें। खजूरें गुठली निकाल के आपने डालनी है। बस लोग तो होते हैं सिर्फ खजूरें डाल के ना मतलब इसको सुबह इसका शेक बना लेते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा मुख्तलिफ आज बना रही हूँ। तो इसके बीच 2 खजूरें आपने लेके उनकी गुठली निकालनी है और वो डाल देनी है। इसके बाद आपने 5 बादाम लेने हैं, वो डाल देने हैं। फिर आपने अलसी के बीज जो है ना उनको थोड़ा सा क्रश करना है, वो डाल दें, बिल्कुल चुटकी भर, ज़्यादा नहीं आपने डालने, आपको पता है ये गर्म होती है। तो बादाम, अलसी और भंग के बीज भी आपने हाफ से हाफ चम्मच डालने हैं। बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं, आपको पता है ये एंटी एजिंग होते हैं। बढ़ती हुई उम्र में बहुत मतलब जब हम 35 ईयर के हो जाते हैं ना तो उसके बाद हमें ये मस्ट चीज़ें लेनी चाहिए। तो ये आपने डाल देनी है। इसके बाद चिया सीड मैंने रखे हुए हैं वो आपने बिल्कुल नहीं डालने, जिसे हम कहते हैं तुखमलंगा, जो सर्दियों की सौगात जिसे समझा जाता है, वो भी एंटी एजिंग है, वो हम सुबह डालेंगे। अब हुई है जनाब सुबह, तो सुबह में हम ये जो है ना अपने तुखमलंगा के बीज ये डालेंगे। ये हमने चम्मच भर के 1 टीस्पून जो है ना वो डाल के इसको मिक्स करके साइड पे कर देना 10 मिनट तक। 10 मिनट में अच्छे भले ये फूल जाते हैं। इसके बाद हमने क्या करना है कि इसके बाद हमारे पास जितने भी फ्रूट्स हैं, आपके पास जितने हैं ये नहीं कि आप लेने चले जाएं, जितने हैं वो आपने निकाल लेने हैं। मेरे पास फ्रूट्स हैं, सब्जियां हैं। कद्दू इतना ज़बरदस्त होता है ना आपके स्किन के लिए, आपकी सेहत के लिए, कि मैं अब ये हकीमी में नहीं जाती। बस आपने देख लेना कि अगर आप डाउट हो मेरे ड्रिंक पे तो आप इसके फ़ायदे जाके यूट्यूब से निकाल के देख सकते हैं। मेरे पास मैंगो था, खरबूजा था और कद्दू था। मैंने 1 पीस कद्दू का डाला और 1-2 पीस मैंने डाला है, आधा मैंने डाला है टमाटर, और खरबूजा मैंने डाला है 1 पीस, और कद्दू का भी मैंने 1 पीस ही डाला है। ये मैं अपनी अम्मी को भी, जब मेरी अम्मी हॉस्पिटल में थी तो मैं उनको भी बना के देती। तो मैंने डॉक्टर से ऐसे ही पूछा, मैंने कहा ये मैं अपनी अम्मी को देती हूँ कि ये ठीक तो है। कहते ये ज़बरदस्त चीज़ है, मेरा तो दिल करता है आपके घर में मेहमान आ जाऊँ, आप अपनी अम्मी को इस तरह की चीज़ें कि मैं छोटी छोटी चीज़ें मुख्तलिफ बना के देती कि अम्मी का दिल भी ना भरे और अम्मी खुशी से खा भी ले। तो मैं जितने भी फ्रूट्स होते थे, मैं तो चुकंदर भी उधर होता था वो भी डालती थी, मतलब ज़्यादा सी चीज़ें डालते थे कि हमारी अम्मी की जो है ना इम्यूनिटी सिस्टम वो स्ट्रॉन्ग हो। तो वो बस कोशिश कर सकता है ना बंदा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें जो है ना वो मैंने डाल दी हैं, जग में डाल दी हैं। और अब इसमें मैं जो मैंने बना के रखा था दूध वो डाल दूँगी। अम्मी की बात अब नहीं होती, बस जब भी टॉपिक छिड़ता है ना तो फिर बोल ही नहीं सकती, मैं वॉइस ओवर नहीं कर सकती, इसलिए मैंने कोशिश करती हूँ कि थोड़ी सी बस बात करूँ। तो यहाँ पे मैंने वो ड्रिंक डाल दिया है और उसके बाद जनाब थोड़ा सा दूध में और डालूंगी। डाल के फिर इसके बीच मिश्री आपके पास है तो वो डाल लें, मिश्री नहीं है तो फिर जब मिश्री तो है ही है ना, वो फिर थोड़ा सा बंदा डाल लेता है। तो इसको मैंने कर लिया ग्राइंड करने के बाद शेक बन गया इसका। अब इसको मैं डालूंगी गिलास में। तो 1 गिलास तो मैं खुद लूँगी और 1 जो है ना वो बेटी के लिए छोड़ दूँगी। हाफ सा बना था, मैंने उसको फ्रिज में रख दी, तो उसमें फिर मैंने और कुछ भी नहीं डाला। मैंने कहा खैर है कुछ नहीं, एक दिन वो भी पी ले, क्योंकि ज़्यादा बन गया था तो मैं सिर्फ 1 गिलास ही लेती हूँ। उसमें से भी आधा मैंने डाल के पूरा गिलास कर दिया था, क्योंकि जग को मैंने साफ़ किया ना उसके बीच काफ़ी मटीरियल लगा हुआ था। तो फिर मैंने वो जो था ना उसमें से भी अपने गिलास में डाल के फुल किया और हाफ से भी कम जो था मैंने छोड़ दिया। और थोड़ा सा मैंने जामे शीरीज़ के बीज डाल दिया। अब इसको थोड़ा सा हिला देंगे हम। हिलाने के बाद जनाब आराम सुकून से बैठ के इसको पिएँ। और जो भी आपकी वीडियो पे बंदा आता है उसको आप वापस उसकी वीडियो पे जाएं, ये ज़रूर याद रखा करें। और मैं ऐसा ही करती हूँ। मैं आपको बताऊँ कि आज मैंने जितनी वीडियोस देखी ना मेरी, मतलब जो मेरी वीडियो पे आते हैं, तो मैं फिर उनको वापस कमेंट्स जो है ना जाके उनका जवाब ज़रूर देती हूँ। तो ये आप देख रहे हैं कि मैंने मसाला जात जो है सारे वो भून के फिर इनको ग्राइंड करूँगी। और इतने देर तक मैं आप लोगों से यही बात करूँगी कि मैंने यार जितनी वीडियोज़ देखी ना सब में यही गिला शिकवा था कि हमें लोग
सब्सक्राइब कर देते हैं, ये हो जाता है, वो हो जाता है, व्यूज़ नहीं आते, ऐसे है तो ऐसे है। एक मेरी बात याद रखें, रिज़्क देने वाली सिर्फ अल्लाह की साथ है। अल्लाह ताला किसी के दिल में आपके लिए प्यार डालेगा, आपकी अल्लाह ताला बेहतरी चाहता है ना, तो वो फिर खुद बंदा आपके साथ कांटेक्ट करेगा। आप इस चीज़ से खफा ना हुआ करें। जितना टाइम लिखा है ना अल्लाह ने कि आपने उतने टाइम तक पक्के होना है, आपने ख्वारियाँ करनी है, फिर ही तो आप अल्लाह को मानेंगे ना कि वो ज़ात है। ऐसे आपको पका पकाया मिल जाए, आपको प्लेट भरी हुई मिल जाए विदाउट एफर्ट किए, तो आप कैसे मानेंगे? आपने तो फिर ही मानना है ना। वो इतनी सख्तियां जब आप बर्दाश्त करेंगे किसी भी फील्ड में, तो ये तो फिर यूट्यूब है। यहाँ पे इतने सारे लोग जो हैं, दौड़ लगी हुई है, और यहाँ पे अपने आप मनवाने के लिए ज़बरदस्त कंटेंट देना पड़ता है, पूरी कोशिश करनी पड़ती है, पूरी एफर्ट लगानी पड़ती है। तो आप क्यों ये भूल जाते हैं कि यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो हमसे भी पहले के बैठे हुए हैं। तो इसलिए थोड़ा सा सब्र करें। और मैं जो आपको तरीका पहले भी बता चुकी हूँ, वही मैं आज फिर रिपीट करूँगी कि आप जब सब्सक्राइब करते हैं, मैं आपको अपना बताती हूँ। मैं सबसे पहले अपनी बात करती हूँ। सब्सक्राइब करें, आप 10 को करें, 20 को करें, करके छोड़ दें, ठीक है। उनको अपने घर आने की दावत दें। अगर तो वो आपकी वीडियो पे आ जाते हैं नेक्स्ट, तो फिर उनको ना छोड़ें। मेरे पास 100 आते हैं तो मुझे फिक्र लगी होती है, यार आज कमेंट 100 आ गए, इनको सब के पहुँचना है। मैं उनको हार्ट का साइन सेंड करती हूँ। मुझे फिर पता चल जाता है कि जिनको मैंने हार्ट का साइन सेंड कर दिया ना, उनको मैंने कमेंट्स दे दिया, और जिनको मैंने नहीं सेंड किया उनको मैंने कमेंट्स नहीं दिए, उनको मैंने देना है। मैं एक फ़र्ज समझती हूँ। मैं 25 को पहले करती हूँ, फिर 25 को करती हूँ, फिर मैं 10 को करती हूँ। इस तरह करते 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 मैं सबको पूरा करती हूँ। और जो मेरे कमेंट्स मुझे नहीं देता, मेरी वीडियो पे नहीं आता, मैं पलट के नहीं देखती, अल्लाह पे छोड़ देती हूँ कि मैं अब पूरा यूट्यूब ढूंढ तो नहीं सकती ना कि मैंने यार किस किस को सब्सक्राइब किया था। जिसको मैंने सब्सक्राइब किया था, अगर उसने मुझे सब्सक्राइब किया ना, तो वह मेरी वीडियो पे आएगा। अगर नहीं भी किया तो शर्मिंदा तो होगा ना कि इस बंदी ने मुझे किया हुआ है और मैं नहीं किया, मैं ऐसे कमेंट्स दे के आ जाता हूँ, तो फिर उसे खुद फील होगा। तो इसलिए इन चीज़ों का गिला ना किया करें। आप मेरे जो पक्के मतलब मेरे कमेंट्स मुझे देते हैं, मेरी वीडियो पे आते हैं, वो 1-2 दफ़ा ना आए तो मुझे हो रहा होता है कि क्यों नहीं आए, क्यों, क्योंकि हो सकता है बिजी भी तो इंसान होता है ना। 1-2 वीडियो तक मैं देखती हूँ, फिर मैं उनके पीछे भी जाती हूँ, फिर मैं छोड़ देती हूँ। तो आप गिला ना किया करें किसी से, सिर्फ अपने काम पे तवज्जो दें, फुल काम अपने पे तवज्जो दें। जल्दी जल्दी कंटेंट देने की कोशिश किया करें। जो कुछ आप दिखा रहे हैं उसमें जल्द मतलब इतना ना किया करें कि आप जिस तरह आपको लगता है ना कि आप दूसरे की वीडियो देख रहे हैं और जो चीज़ें आपको बुरी लग रही हैं कि यार ये बड़ा आस्था काम कर रहा है, ये तो बड़ा मतलब स्लो स्लो कर रही, इतना टाइम कहाँ से हमारे पास आए कि हम बैठ के इसको देखते रहें, और या इस तरह, तो आप भी कोशिश किया करें कि वो अपने आप में बेहतरी लाने की कोशिश करें कि जो मुझे अच्छा नहीं लग रहा किसी को भी अच्छा नहीं लग रहा। तो मैंने भी ऐसे मतलब अपनी वीडियो देनी है अगले बंदे को कि एक चीज़ वो देखे ना, दूसरी उसको मतलब उसके सामने आ जाए और वो वीडियो बंद करे ही ना, इस तरह का मैं उसको जो है ना उसके साथ शेयरिंग करूं। तो इस तरह का आप किया करें। कभी कभार होता है कि बंदा डिसाइड हो जाता है कि यार इतनी एफर्ट, आपको पता है वीडियो डालना कोई इतना आसान काम नहीं है जितना लोग समझते हैं कि बस आपने क्लिप लिया और इसका जो काम है ना वो उसी से बंदा पूछे जो कर रहा है। बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल। और इससे बड़ी मुश्किल बात यह है कि यहाँ भी यूट्यूब पे एक बंदा नहीं है, हज़ारों है, और सब ने जनाब अपना अपना हिस्सा लेना है। तो इसलिए सब्र से काम लें। ये बहुत ठंडा काम है, इस पर सब्र के अलावा आप कुछ भी नहीं कर सकते। टेंशन लेंगे तो बीमार हो जाएंगे, आप वीडियो भी नहीं डाल सकेंगे। तो मैं तो एक दिन छोड़ के एक दिन वीडियो देती हूँ, क्योंकि मेरे और बहुत सारे काम होते हैं। और कभी मैंने नहीं किया कि मैं वॉइस ओवर पे इतना टाइम लगाऊं। मैं फर्स्ट टाइम जो वॉइस ओवर करती हूँ। अब जब आप फैमिली है हमारी, हमसे मिस्टेक भी हो सकती हैं, तो फिर कोई बात नहीं। हालांकि कल मैंने मेजर मिस्टेक की थी, आप लोग नहीं पकड़ सके। मैंने क्या किया कि मैंने ब्रेड जो थे ना वो सैंडविच बना के ना, तो मैंने रख दिए बीच ना उसके सैंडविच मेकर के। तो मैंने ऊपर वाला जो राड था ना, वो प्लेट थी, वो जोड़ी नहीं थी। वो सीधी आके जब ब्रेड के ऊपर लगी है ना, तो वो धुएं निकल रहे, तो मैं बड़ी खुश हो रही थी। आपने देखा होगा, मैं आपको क्लिप दिखा रही हूँ, कोई देखें कितने धुएं निकल रहे हैं, मज़े का बन रहा है। तो एकदम से मुझे जलने की खुशबू, फिर भी मैंने कहा नहीं, आज मुख्तलिफ टेस्ट है, मज़े का बन रहा है। फिर जब मैंने खोला है तो वो तो ज़बरदस्त किस्म का डिज़ाइन बना हुआ था, जिस तरह वो राड ऊपर थे ना उस तरह उसके बीच छापा लगा हुआ था। फिर जनाब मैंने खोला है, फिर ऊपर के ब्रेड मैंने उतारे हैं। शुक्र है कि उनके साथ कोई भी मटीरियल नहीं लगा हुआ था अभी। तो फिर मैंने वो उतार के दूसरे ब्रेड लगा दिए, और आप लोगों को बिल्कुल पता नहीं चला कि मेरी मिस्टेक थी। किसी ने कहा कि फ्राई पैन छोटा है, किसी ने कहा कि कुछ है। और देखें, दिल बड़ा करके सबकी बातें बर्दाश्त किया करें, कुछ नहीं होता। आपको रिज़्क देने वाली अल्लाह की ज़ात है, आपको इज़्ज़त देने वाली उसकी ज़ात है। उसने अपने हाथ में हर चीज़ रखी है, और जो टाइम मुकर्रर है उस पर हमें मिलेगा।
तो अब मैंने देखा है आपके सामने मसाले सारे ईद के लिए बना के रख लिए हैं। और इसके अलावा दड़ा मिर्चें मेरी थोड़ी सी कम हो रही थी, मेरे पास काफ़ी मिर्चें पड़ी हुई हैं, आपको पता है मैंने पहले सुखा के रखी हुई हैं, वो भी मैंने अच्छे से ग्राइंड करके जो है ना रख ली हैं। जैसे मैं जूस बना रही थी तो वहाँ मैं कह रही थी कि मैंने ग्राइंड किए हैं। मतलब हम मिस्टेक जानते बूझते हम मिस्टेक कर जाते हैं, हमारी ज़ुबान में इस तरह की बात आ जाती है। कल भी मैं कर रही थी, मैं खामद भी साथ में कह रही थी, शोर भी कह रही थी कि हम इंसान हैं, हमसे भी गलतियाँ होती हैं। तो इसलिए जब एक हम फैमिली की तरह रहते हैं तो हमें ये सारी चीज़ें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी कि हम गलत करें सही करें जो भी करें, अगला बंदा हमें देख रहा है, कमेंट्स नहीं कर रहा, ये इसका मतलब है कि वो आपकी वीडियो ही जो है ना वो दिल लगी से नहीं देख रहा। मैं तो जब किसी की वीडियो लगाती हूँ तो यकीन कर, अगर मैं नहीं भी देख रही तो उसको वॉच टाइम मैं पूरा देती हूँ, लगा के छोड़ देती हूँ। जिसकी मुझे समझ नहीं आती उसको भी मैं, कभी ऐसा होता है कि मेरे पास टाइम कम हो तो मैं जो है ना थोड़ी एंड पे जाके छोड़ दूँ, अदरवाइज़ मैं पूरी नहीं तो तीसरा हिस्सा जाके थोड़ा बहुत जब कभी टाइम ना हो। अभी भी मेरे इतने सारे जिन्होंने मेरे कमेंट्स किए हुए हैं उनको तकरीबन 3 घंटे मैंने सुबह लगाए, अब यकीन करेंगे 3 घंटे। और अभी भी मुझे लगता है कि मेरे कुछ लोग हैं जिनकी वीडियो पे मैंने पहुंचना है और उनको जाके जो है ना मैंने फिर उनसे मिलना है, तो उनकी वीडियो भी मैंने देखनी है क्योंकि उन्होंने मेरी देखी है तो मैंने उनकी देखनी है, मेरा फ़र्ज़ बनता है। अब ये तो नहीं कि मैं मुझे मेरे साथ वो जुड़े हुए हैं, मुझे वो कमेंट्स कर रहे हैं, इट्स मीन कि मेरी वीडियो देख रहे हैं। अगर वो नहीं देख रहे तो वो बस उनका मसला है, उनकी कामयाबी अल्लाह ने इसी में चीज़ में रखी हुई है हमारी सब की कि हम सिंसियर कितने एक दूसरे के साथ। तो आप इन चीज़ों का फिक्र ना किया करें। मेरी एक इंडियन दोस्त है, वो मेरी वीडियो भी आती है, सुबह मैंने उनकी वीडियो देखी तो वो भी यही कह रही थी। फिर एक और मेरी दोस्त है अनम व्लॉगर, वो मैंने सुबह उनकी वीडियो देखी तो वो भी यही कह रही थी। फिर एक और है, उनका मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, वो भी यही कह रही थी कि एक सब्सक्राइब करते हैं और फिर भाग जाते हैं तो दोबारा वीडियो पे नहीं आते और ये है तो वो है। तो मैंने कहा मैं इन सबको ये बताऊंगी कि बस छोड़ दें, अल्लाह पे छोड़ दें। अच्छा जनाब, ये चीज़ आपको बताने वाली है, सफाई सुथराई सब चीज़ें होगी, मसाले भी बन गए। अब ये मैंने 1 कप लिया मैदा और 1 कप मैदा लेने के बाद ये देखें ईस्ट है। जब भी मैं ईस्ट का पैकेट लेके आती हूँ तो मैं इसी तरह जो है ना इसको अच्छे से कवर करके ना तो रख देती हूँ। इस बॉटल को भी थोड़ा सा मैंने डेकोरेट किया हुआ, इसको मैं फ्रीज़र में रखती हूँ। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून जो है ना भर के डाल दिया है। मैंने आधा पहला डाला था इसलिए मैंने थोड़ा सा और डाला है, और 1 टीस्पून नहीं है ये 1 कप में, ये मैंने भर के डाल दिया ईस्ट का क्योंकि मुझे पता है कि ये बिल्कुल मेरा भी ठीक है। फिर मैंने 1 चम्मच डाल दिया चीनी, और चीनी डालने के बाद इसको मैं करूँगी मिक्स करने के बाद ये भी होता है कि आप इसको पानी से भी गूंथ सकते हैं, लेकिन मैंने क्या किया कि मेरे पास दूध था थोड़ा सा, उसके बीच मैंने थोड़ा सा पानी डाल लिया और अब जनाब मैं इसके साथ इसको गूंदूंगी। इसको मैंने अच्छा सा इसका जो है ना इतना भी मैंने इसको पतला नहीं कर देना कि ये मेरे जो है ना काम का ही ना हो, बिल्कुल स्मूथ सा मैंने ना अच्छा सा ज़बरदस्त, जैसे आटा नहीं गूंथते उससे थोड़ा सा आप कह लें कि ढीला कर लें, इस तरह का मैंने इसको ना गूंद के कर लेना है। तो ये पहले मैं स्पैचुला के साथ कर रही हूँ, मैंने कहा कि इससे इकट्ठा कर लेती हूँ और बाद में जो है ना हाथ यूज़ करूँगी। तो जनाब आप कोशिश करें अपनी वीडियो को टाइम दें, अपने काम पे तवज्जो दें, इस चीज़ को ना देखें कि कौन अच्छा है कौन बुरा है, कोई किसी के साथ जो है ना बग़ैर मतलब कि कोई किसी के साथ नहीं करता। आप किसी का काम करेंगे कोई आपका कर देगा, सीधी सी बात है। आप फैमिली में देख लें, घर में देख लें, बच्चों को अगर एक दिन आप बच्चों से ले लें, क्योंकि हमारी तो ज़िंदगी में यही चीज़ सबसे मेन है ना, एक दिन बच्चों को हम पॉकेट मनी कम देते हैं तो वो कहते हैं नहीं जी आप तो खालिस वाले मम्मी पापा नहीं हैं। तो यही चीज़ सोचे ना कि जब आप एक बंदे की वीडियो नहीं देखेंगे, आप उसको टाइम नहीं देंगे तो फिर वो तो अल्लाह पे छोड़ के आपकी वीडियो देख रहा है। जब आप नहीं देखेंगे तो ऑटोमेटिकली अल्लाह उसके दिल में ये चीज़ डालेगा कि ये बंदा आपके साथ सिंसियर नहीं है, तो वो आपकी नहीं देखेगा। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि मैं अपनी वीडियो लगा के जाती हूँ तो दूसरे बंदे की मैं 27 मिनट देख रही होती हूँ किसी और की, वो ऐसा क्यों होता है? ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। जिसकी अल्लाह बेहतरी चाहता है ना उसके लिए बड़े रास्ते खोल देता है। और इसको मैंने उल्टा क्यों रखा है? इसलिए कि कभी कभार बहुत ज़्यादा डो हमारी फूल जाती है तो फिर जो है ना प्लेट जो है ना वो ख़राब नीचे से हो जाती है। हालाँकि इसको मैंने फूलने नहीं इतना दिया था, फिर भी मैंने कहा कि इसके ऊपर जो है उल्टी प्लेट रख देती हूँ। इसको चिकन के मैंने क्यूब बहुत छोटे छोटे पहले ही मैंने कर लिए थे, अब जो थोड़ी कसर आई थी वो भी कर ली। और शिमला मिर्च तो आपको पता है कि ये तो बस हमारे घर में बहुत खाई जाती है, तो इसके भी मैंने छोटे छोटे पीस कर लिए हैं, शिमला मिर्च के भी कर लिए। और मैंने बंद गोभी भी थोड़ी सी डाल ली है, वो मैंने आपको भी नहीं दिखाई, और सब्ज़ मिर्चें भी मैंने थोड़ी सी डाल ली हैं। और जनाब ये सारी चीज़ें जो है ना कटिंग करके मैंने साइड पे रख ली हैं। और अब पैन के बीच में डालूंगी थोड़ा सा ऑयल, और ऑयल डालने के बाद जो है ना ये मसाला ये चिकन मैं डालूंगी और चिकन को मैं अच्छे से भून लूँगी।
और चिकन के बीच दही 2 चम्मच मैं डालूंगी, क्योंकि ये साथ ना जुड़े। मैंने इसको मैरिनेट नहीं करके रखा था, अगर मैरिनेट कर लें तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे जनाब इसको मैंने दही के 2 चम्मच डाल के, तो इसके बीच सारे जो बेसिक मसाले घर में होते हैं ना, कुटा भुना ज़ीरा, कुटा भुना गरम मसाला, और इसके अलावा जो है मतलब मेथी थोड़ी सी मेरे पास थी, ये सारे मैंने डाल के, अदरक लहसुन का पेस्ट मस्ट है। मैं इस वक्त डाल रही हूँ क्योंकि दोबारा भी मैंने इसकी डो बनानी है ना, मतलब दोबारा इसको मैंने जब डालना है मैदे वाले बैटर में तो तब। लेकिन मैंने अभी इसलिए डाला है कि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे उसकी ना लहसुन अदरक के बगैर इसकी जो स्मेल होती है ना अंदर की चिकन की, वो नहीं जाती। तो मैंने अभी इसे डाल लिया, मेरा अपना तरीका है। तो मोस्टली लोग क्या करते हैं कि पानी डाल के तो इसको गला लेते, इसके रेशे बना लेते, लेकिन मैंने इसको हल्का सा मसाले डाल के तो भून लिया है, इसको साइड पे कर दिया। अब दोबारा मैंने पैन में डाला है ऑयल, और मैंने हाफ सा प्याज लिया है, इसको डाल के मैं हल्का सा ब्राउन करूँगी। हल्का सा ब्राउन करने के बाद फिर इसके बीच मैंने बिल्कुल थोड़े थोड़े मसाले मैंने डालने हैं, क्योंकि अभी मैंने मैदा वगैरह डालना है। तो मैंने सोचा कि ये जो है ना सेट हो जाएगा सारा जो मेरा मटेरियल है। ब्राउन थोड़ा सा ब्राउन हो तो आपने 2 से 2.5 चम्मच, छोटे छोटे चम्मच हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं, मतलब बड़ा चम्मच भर के नहीं है, भर के चम्मच आप 1.5 चम्मच कर लें। और यहाँ पे जो है जनाब आप थोड़ी सी, अगर आपके पास सॉसेस वूसें हैं थोड़ी सी मज़े की, तो वो भी डाल लें। मेरे पास चिली सॉस थी तो वो मैंने डाल लिया। और ये जो मेरा चिकन था ना, जो मैंने रेशे बना के इसके रखे हुए हैं, ये भी मैंने डाल लिया। और अब इसको डाल के मैंने इसको भूनना है। भूनने के बाद इसके बीच मैंने डाल दिया 2-4 चम्मच दूध। जो बंदा कुकिंग करता है ना उसके लिए ये मसले नहीं होते, ये छोटी मोटी बातें वो खुद हैंडल कर लेता है कि इसको किस तरह करना है, ये बैटर अब किस तरह तैयार हो रहा है, इसकी अच्छी मतलब मैंने इसकी फीलिंग करनी है। अब मैं ये बना रही हूँ ब्रेड, तो उसके बीच ये जो चिकन ब्रेड है ना वो डालूंगी ना, चिकन डाल के फिर मैं ब्रेड रेडी करूँगी। तो उसके लिए मुझे थोड़ा सा थिक चाहिए था, ये नहीं कि एकदम से पतला कर लूँ तो फिर ये जनाब वो जो ना ख़राब हो जाए मेरा चिकन ब्रेड। तो इसके बीच मैंने बंद गोभी भी थोड़ी सी डाल दी है, सब्ज़ी मिर्चें 3-4 काटी, क्योंकि हम ज़रा स्पाइसी खाते हैं, तो ये नहीं कि फीके फीके हम नहीं खा सकते, हमारी ज़ुबान को टेस्ट ज़रा लगे हुए हैं। तो यहाँ पे मैंने बंद गोभी भी शिमला मिर्चें भी डाल दी हैं, और शिमला मिर्चें डाल के अब मैं इसको पकाऊंगी। और तब तक मैं इसको पकाऊंगी तब तक जब तक ये जो है ना पैन का पैंदा ना छोड़ दे, मतलब इकट्ठा हो जाए। जिस तरह हमारा हलवा नहीं इकट्ठा हो जाता, इस तरह ये इकट्ठा हो जाएगा। इसके बनने की निशानी ये है, और ठीक इतना मतलब नरम नहीं होगा, सख्त। अच्छा जी, अपनी अगली जो नेक्स्ट जो रेसिपी का जो पार्ट रह गया है वो इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में दूंगी, क्योंकि आज मेरी वीडियो बहुत लंबी हो रही थी, तो मैंने सोचा ये मैं अगले जो है ना व्लॉग में आपको दूंगी। ठीक है, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।